الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ألا بذكر الله تطمئن القلوب بے شک جو دل کا اطمینان ہے یا دلوں کا سکون ہے وہ صرف صرف اللہ کی یاد میں ہے. اس میں ہمارے پاس جو بھی ٹاپک آپ لوگ ڈسکس کر رہے تھے آج ہیپینس, اس کے لیے میں آپ سب لوگوں کا کہوں گا کہ الحمدللہ آپ لوگوں نے اچھا پرفارم کیا ہے. آپ لوگوں کے لیے سب سے پہلے کلیپنگ ہے کہ الحمدللہ آئی ایم ایکسٹریملی گریٹفل دا ای ایل سی ٹیم یور وی ہیو اسٹرگل ٹوگیدر اینڈ دا موسٹ کریڈٹ گوز ٹو سر سیک اینڈ سر عمر. الحمدللہ دے ہیو اسٹرگلڈ a lot for you and they prepared you at least for the final presentation and to face the camera at least, and this was actually the good opportunity for you people at least to come in front of the camera. Even we saw today there are some people, they are unable to answer the questions. This is the reason actually when you join ELC, it does not mean you are going to learn each and everything in 1 and 2 months. At least where were you, you need to think where were you in 10 years. You studied in school or college, even you do matriculation, you study 13 years in the school, 13 years. And if you've done intermediate, you've studied 15 years in the school and college life. But when you come on the stage, you're unable to. There's a big example of that, Mr. Hashim, Mr. Mufakkar, and she. I saw them in the class when they came the first day. Even they are in 7th grade, they have studied 10 years in the school, but they were unable to introduce themselves on the stage. They were unable to speak something. They were confused on the stage. But today, alhamdulillah, they are speaking a lot, even though they are going with the question answer session. And this is the thing what ELC is doing. ELC is taking you from the chair, to stage every child. And you are coming and you are performing something and saying to the people, you are sharing your ideas. At least you are building your confidence level. And the confidence level is the key to success in every aspect of your life. Whether you're becoming a teacher, you're becoming a doctor, you're becoming a receptionist, you're becoming even a peon somewhere to do a job, you need to be confident. If you are confident in your life, you are successful at every spot. But only being confident is not good if you're doing wrong deed. There are some people, even they are very confident, they're doing wrong deeds and they're becoming successful. But Allah knows everything. Being a Muslim, we have to have the good intention. One day we're going to die, and what will happen with us? We are spending 60 years, 65 years, and after that, there is death. Even though 100 years, then there is death. And if we are confident and we're doing right, wrong deeds, then where will our confidence work? Our confidence is not going to work. We need to think about it, but doing good deeds, we're not confident. We are not making as we should make in our life. For this, we need to be confident in good works, of course. And coming towards the happiness, I told you that is only in the remembrance of Allah, in the remembrance of Allah. What happiness means, only do not say only Subhanallah and Astaghfirullah. These are the things that make us happy, but also actually the remembrance of Allah means you are not harming your fellows, you are not harming your neighbors. If we can live happy, there is a quote actually that is on internet, you can find it easily. If we can live happy without harming others, why don't we? Agar hamari zindagi khushi ki guzar sakti hai aur hamari zindagi jo hai wo healthy صحت مندی کے ساتھ گزر سکتی ہے بغیر کسی انسان کو تنگ کیے, تو ہم کیوں نہیں گزارتے؟ ہم کیوں کسی کو تنگ کرتے ہیں؟ اب دیکھیں کہ کتنے ہمارے معاشرے میں لوگ ہیں جو اگر کسی کا بچہ پڑھ رہا ہے, پڑھنے کی کوشش کر رہا ہے, تو اس کی چچی یا تائی یا اس کے ریلیٹیوز یا ساتھ والے ہمسائے اس بچے سے اتنا جیلس ہو رہے ہیں, جیلس از دا فیکٹر. وہ کیا کریں گے؟ لاؤڈر میوزک لگا دیں گے, ٹی وی لگا دیں گے کہ ان کا بچہ پڑھ نہ سکے, رات کو بھی کوئی نہ کوئی ایسا کام کرے رکھیں گے. اگر آپ کسی کو خوشی دے کے یا کسی کو تنگ کیے بغیر خوش رہ کے اپنی زندگی آرام سے گزار سکتے ہیں,
तो हम किसी को तंग क्यों करते हैं। अपनी ज़िंदगी में एक मिशन रखें, मोटो रखें कि आप देखें कि आप कुरान, एक हदीस है, बड़ी ही खूबसूरत हदीस है जिसको सुन के बंदा वैसे सेटिस्फाइड हो जाता है। आपने मैट्रिक 9th 10th की क्लास में पढ़ी होगी इस्लामियात में, उसमें था कि अगर आप किसी के साथ दोस्ती रखते हैं तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए, किसी से दुश्मनी रखनी है तो किसकी रज़ा के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए। किसी को कुछ देते हैं, किसी गरीब की हेल्प कर रहे हैं, तो इसमें अगर अल्लाह की रज़ा शामिल है तो आपको इसका फ़ायदा है, और अल्लाह की रज़ा शामिल नहीं है, दिखावा आ गया तो फिर भी ये नुकसान है आपके लिए। और अगर आप किसी को अपने मतलब के लिए दे रहे हैं तो फिर भी आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं है, और किसी को देते देते आप कहते हैं यार नहीं नहीं इसको नहीं देना चाहिए, आपको लगता है कि ये मैं गुनाह में ना शामिल हो जाऊँ, किसी में गलत काम में किसी की हेल्प कर रहा हूँ, उससे पैसे दे रहा हूँ, तो इसका मतलब क्या है कि देने से अगर हाथ रोक लिया आपने, वो भी आपकी आपकी नीयत क्या थी कि अल्लाह की हैप्पीनेस, अल्लाह की रज़ा के लिए, तो आपको सेटिस्फेक्शन मिलेगी दिल से। और असल में सेटिस्फेक्शन ही नाम है हैप्पीनेस का। इसके लिए आप लोग कुछ, एक इसने अली हसन ने बहुत अच्छा पॉइंट उठाया था, एक्सपेक्टेशन, बहुत सी बातें करने वाली, लेकिन देखें असल में जो मैं बात आपको कह रहा हूँ, इन द रिमेम्बरेंस ऑफ अल्लाह अलमाइटी, रिमेम्बरेंस असल में यही है कि आपने एक्सपेक्ट ही अल्लाह से करना है। अल्लाह को याद करेंगे, कुरान पढ़ेंगे, हदीस पढ़ेंगे, तो आपको पता चलना है कि आपने एक्सपेक्ट तवक्को लगानी है, तो तवक्को किससे लगानी है। अगर अल्लाह से तवक्को लगा लेंगे तो फिर आप किसी से एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। इसीलिए ये जो आयत है ना, इसमें निचोड़ है इस चीज़ का। और कुरान पढ़ेंगे, पढ़ते पढ़ते आपको मिलेगा कि आपकी खुशी, आप गम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के हाथ में। अगर आपको ज़मीन का किसी जगह पे अल्लाह ने मालिक बनाया है, तो अल्लाह ही आपको ज़मीन का मालिक बनाना है वाला है। असल में पूरी ज़मीन, पूरी कायनात का मालिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। और जिसमें अल्लाह ने किसी को इख्तदार दे दिया कि ये इस खत्ते को आप संभाल लो, इस खत्ते को आप संभाल लो, जब अल्लाह चाहे उससे इख्तियार ले सकता है। और आप जितना मर्जी कह लें ये बंदा 10 साल के लिए हुक्मरान रहेगा, आप देंगे गारंटी जितनी मर्जी है, लेकिन अल्लाह जब चाहे इख्तियार ले लेता है। आप इधर की बात करो, आपके पास लाखों मरबे ज़मीन हो तो हो सकता है अगले दिन आपके पास ना हो, ऐसा भी आपकी ज़िंदगी अभी को भी कोई पता नहीं। अल्लाह जिसको चाहे जितनी चीज़ अता कर सकता है, जिससे चाहे जिस वक्त अल्लाह पाक वो चीज़ ले भी सकता है। इसलिए ये हमें कहाँ से मिलेगा, इन द रिमेम्बरेंस ऑफ अल्लाह अलमाइटी। और देखें हमारी रूटीन ऐसे गुजर रही है, दिन रात हम इतनी स्ट्रगल में हैं, कोई पढ़ाई की स्ट्रगल में है, मेरे FA में अच्छे नंबर आ जाए, मेरे BA में अच्छे नंबर आ जाए, मेरे मास्टर्स में अच्छे नंबर आ जाए, और टकाटक जनाब नमाजें भी पढ़ते जाना है, 5 टाइम नमाज पढ़, लेकिन आप जब तक ये नहीं सोचेंगे कि नमाज मैसेज क्या देती है, उसके ट्रांसलेशन को अंडरस्टैंड नहीं करेंगे, आपको फ़ायदा नहीं होना। कुरान को, कुरान क्या है, कुरान क्या है, कुरान इज़ अ मैसेज, पूरा मुकम्मल ज़ाब्ता हयात इसे कहा जाता है, इज़ अ कम्प्लीट कोर्स। तो कम्प्लीट कोर्स क्या है, जिसमें किसी किस्म की कमी नहीं है। आप कहिए इंग्लिश का कम्प्लीट कोर्स है, वी कैन नॉट से दिस इज़ अ कम्प्लीट कोर्स ऑफ इंग्लिश, मुकम्मल हो ही नहीं सकता। लेकिन अगर आप दीन की बात करें, कुरान की बात करें, तो उसको कोई बंदा ये नहीं कह सकता दिस इज़ इनकम्प्लीट। अल्लाह कह रहा है कि दिस इज़ द कम्प्लीट कोर्स, जिसने इंसान इस मशीन को बनाया वो कहता है ये इसकी कम्प्लीट बुक है, इसको ज़िंदगी को किस तरह से गुजारना है। तो अगर उसके मुताबिक हम ज़िंदगी गुजारना शुरू करते हैं तो हम यहाँ पर भी सक्सेसफुल हैं, आहरत में भी सक्सेसफुल हैं। और हमें इस चीज़ का पता है कि हमारी लाइफ जितनी कितनी को होगी, आखिर डेस्टिनेशन हमारी डेथ ही, सब ने मरना है। और इसलिए अपनी लाइफ में ज़िंदगी का तरीकाकार, अगर आप खुश रहना चाहते हैं रियलिटी में, अगर आप खुश रहना चाहते हैं, तो एक चीज़ जहन में रख लें कि चाहे एक आयत कुरान की पढ़ें, उसको ट्रांसलेशन के साथ उसका मानी मफहूम अंडरस्टैंड करें, और देखें कि आपकी ज़िंदगी में किस तरह से बेहतरी आती है और निखार आता है। क्योंकि आपको फिर उम्मीद भी लगाएंगे, होप किस से रखेंगे, अल्लाह से, क्योंकि हम होप्स दूसरों से लगाए हुए हैं। जब दूसरों से उम्मीदें लगाते हैं तो फिर हमें, हम नाखुश होते हैं, हमें खुशी नहीं मिलती, क्योंकि बड़ी मरतबा हमें रिग्रेट्स मिलते हैं। कभी आपको धोखा मिल जाता है, कभी आप कहते हैं यार ये वाला मसला हो गया, कभी आप किसी बड़े हम मेहमान से कहते हैं कि मैं उसके पास गया हूँ, और मुझे बड़ी उम्मीद थी कि मेरे चाचू मुझे 10,000 दे देंगे, इस वक्त हमें बड़ी ज़रूरत है पैसों की, और आपको नहीं मिलते, कितने आप डिसअपॉइंट हुए हैं। और इसलिए दूसरों से एक्सपेक्टेशन करने के बजाय अपने आप को खुद इतना स्टेबल करें और अल्लाह से दुआ करें। और आप देखें कोई भी, आप अल्लाह से दुआ करें और आपको उसका रिवार्ड ज़रूर मिलता है। आपको उस वक्त चाहे 10,000 नहीं मिला, उसका रिवार्ड आपको सेटिस्फेक्शन भी मिलती है, आपकी कोशिश भी होती है, और आपको अल्टीमेटली पैसे भी मिल जाते हैं, या आपका वो काम मामला भी कवर हो जाता है। इसलिए कोशिश करें कि अपनी रूटीन में एक आयत कुरान की पढ़ लें, एक हदीस पढ़ लें, तो पूरी की पूरी ज़िंदगी तब्दील हो जाती है बंदे की। मतलब एक भी अगर आपको कोई ऐसी चीज़ मिल जाए कि जिससे आप कहें यार इस चीज़ ने मेरी पूरी ज़िंदगी तब्दील कर दी है। सहाबा की लाइफ थी, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक एक
कोई बात करते थे तो लोग सहाबा कहते थे हमारी पूरी ज़िंदगी बदल गई है। तो वो ज़िंदगी इसी तरह से बदली जाती है जब उसके मानी मफहूम को समझा जाए। तो अपनी लाइफ में आज से अपनी रूटीन बना लें कि मैंने ज़िंदगी में जो भी है, जो हर चढ़ने वाला दिन है, जैसे मैंने रोटी खाना, हर चीज़ खाना ज़रूरी है। अगर आप कोशिश तो ये करें कि कुरान पाक खोलें, उससे एक आयत कम अज़ कम कोशिश करें, रुकू पढ़ें, दो रुकू पढ़ें, कुरान पाक का एक सपारा पढ़ें। लेकिन मैं कहता हूँ एक भी आयत आप पढ़ लें, भी ट्रांसलेशन, लेकिन उसमें नागा ना हो, तो आप सीखना शुरू कर देंगे, अपनी ज़िंदगी को बदलना शुरू कर देंगे। तो यही तरीक़ाकार है जिससे हम इस दुनिया में भी कामयाब हो सकते हैं और आखिरत में भी, ना सिर्फ पाकिस्तान में कामयाब होंगे, पूरी दुनिया में। और इसका आपके पास सैंपल पहले 1400 साल पहले आप देख चुके हैं कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी दीन को लागू करके तो पूरी दुनिया में सक्सेसफुल थे। तो उसी को अगर आज भी लागू किया जाए तो हम सक्सेसफुल हो सकते हैं। ठीक है, कोशिश तो हमने करनी है, कोशिश करते जाएंगे तो जितनी हम तो अपने जितनी कोशिश कर सकते हैं उसका सवाब ज़रूर मिलेगा। जैसे कुरान पाक की आयत है कि आपको उस चीज़ के बारे में पूछा जाएगा जिसकी आप में ताकत है, उसका नहीं पूछा जाएगा जिसकी आप में ताकत जो आपके बस में नहीं है। इसलिए हमने कोशिश करते रहना है और अपनी मेरा बेटा रूटीन बना लें कि हमने रोज़ाना एक आयत फिर ट्रांसलेशन पढ़नी है। इसके बगैर आपको तसल्ली नहीं होनी चाहिए। जैसे दिन में आपको लगता है ना समथिंग इज़ मिसिंग टुडे, कि आज कुछ ना कुछ मिस है यार मेरे 24 घंटों में, आप जितने मर्जी थके हुए हैं रात को उठ पड़ें कि मैंने एक आयत ज़रूर पढ़नी है ट्रांसलेशन के साथ, या सुबह सुबह उठते हैं उस वक्त कर लें। मैं एक आयत आपको इसलिए कह रहा हूँ, कम अज़ कम एक भी पढ़ें तो ये बहुत है, लेकिन आप ज़्यादा से ज़्यादा जितना करेंगे उतना ही आप लोगों को फ़ायदा होगा। विश यू बेस्ट ऑफ लक, टाइम इज़ गेटिंग ओवर, एंड विश यू लॉट्स ऑफ हैप्पीनेस, एंड आई एम वेरी बेस्ट विशर फॉर योर फ्यूचर इंशाल्लाह। विश यू बेस्ट ऑफ लक, जज़ाकल्लाह खैर, अस्सलामु अलैकुम।